हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू लिटिल बिट टेक इन्फो। आज के वीडियो में हम रिपेयर करने वाले हैं सैमसंग लेवल यू प्रो। मैंने सैमसंग लेवल यू पे काफ़ी सारी वीडियोस बनाई है, पर मेरे पास पहली बार सैमसंग लेवल यू प्रो आया हुआ है और इसमें जो है वन साइड नॉट वर्किंग यानी लो साउंड की प्रॉब्लम है। इसमें पूरी तरह से ये बंद नहीं है, पर इसमें लो साउंड आ रहा है लेफ्ट साइड में। और लो साउंड की जो प्रॉब्लम होती है फ्रेंड्स, वो स्पीकर की होती है। इस केस में आपको किसी और ईयरफोन के स्पीकर को इसमें लगाना होगा, इसके अलावा कोई और रास्ता है ही नहीं। तो आपको किसी अच्छे ईयरफोन में से ये निकाल के लगाना होगा ताकि आपको साउंड जो है अच्छा ही मिले। तो मेरे पास जो है सैमसंग का ही ईयरफोन रखा हुआ है, मैं उसका ही स्पीकर लगाऊंगा इसमें। तो हमें इसके लिए साइज़ भी देखना होगा, तो हम इसे ओपन करके स्पीकर का साइज़ देखेंगे और लगा के भी देखेंगे कि साउंड हमारा इंक्रीज हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो चलिए फ्रेंड्स, इसको ओपन करते हैं। ओपन करने के लिए फ्रेंड्स ऐसे शार्प टूल की हमें ज़रूरत होगी, तो आप ध्यान से देखिए कि मैं इसे कैसे ओपन करने वाला हूँ। फ्रेंड्स, अगर आप ऐसे शार्प टूल का इस्तेमाल कर रहे हैं तो ध्यान रखिए, ये अपने हाथों से दूरी रखिए, आपका हाथ भी कट सकता है जब आप इस पर स्लाइड कर रहे होंगे। और हमें इसके जो कॉर्नर पे जो है स्लाइड करना है हल्का हल्का, ये ओपन हो जाएगा। देखिए इस तरीके से आपको स्लाइड करना है इस पर। और वायर का ध्यान रखिए, कहीं आप वायर पे ना स्लाइड कर रहे हैं, वायर कट जाएगी नहीं तो। और हाथों को बिल्कुल ही दूर रखिए। तो देखिए फ्रेंड्स, ये ओपन हो चुका है और यही इस पर स्पीकर है। तो चलिए हम एक बार स्पीकर इसमें ज्वाइन करके देख लेते हैं कि आवाज़ इंक्रीज हो रही है नहीं हो रही है। तो फ्रेंड्स, हमने गलती से जो है राइट वाला स्पीकर ओपन कर दिया था, तो मैंने उसी मेथड से इसे भी ओपन कर लिया है लेफ़्ट वाले को। तो इस बात का ध्यान रखिए कि आपसे भी गलती से राइट वाला ना ओपन हो जाए। तो चलिए मैं दिखा दूँ आपको। देखिए ये स्पीकर है, हालांकि ये बड़ा लग रहा है लेकिन चेक तो हो जाएगा कि इसमें जो है स्पीकर की प्रॉब्लम है। तो हम वायर को रिमूव कर लेंगे दोनों स्पीकर से। आप जो है गोल्डन और जो कलर्ड वायर है वो ध्यान से देखिए कि रेड और गोल्डन लगे। तो इसमें भी देखिए गोल्डन वाला गोल्डन की तरफ और अदर कलर वायर दूसरी तरफ लगेगी। फ्रेंड्स, ये स्पीकर ख़राब है तो हम दूसरा स्पीकर इस्तेमाल करेंगे। तो मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स कि आवाज़ जो है इंक्रीज हो चुकी है, लेकिन अब हमें स्पीकर का साइज़ देखना होगा यहाँ पे कि इसमें फिटिंग आ रही है कि नहीं आ रही है। हमें ऐसा स्पीकर ढूंढना होगा। तो मैं आपको इस साइज़ का स्पीकर ढूंढ के अभी देखता हूँ कि दोबारा वीडियो बनाऊँगा मैं। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख सकते हैं कि मुझे सेम साइज़ का स्पीकर मिल चुका है। तो चलिए इसमें फ़िट कर लेते हैं। ये थोड़ा सा डिफरेंट है पर सेम साइज़ है इसका, और थोड़ा सा साउंड भी हमें डिफरेंट ही मिलेगा। तो वैसे मैंने इसे ब्रांडेड ईयरफोन में से ही निकाला है, तो साउंड अच्छा है इसका, पर थोड़ा सा साउंड जो है 10% का जो साउंड है वो आपको डिफरेंट भी मिलेगा। और इसके अलावा हमारे पास कोई और सॉल्यूशन है भी नहीं, क्योंकि सेम स्पीकर मिलना तो नामुमकिन है।
तो हमारे पास बस यही एक सॉल्यूशन है। तो चलिए फ्रेंड्स, इसे हम फिट कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप ध्यान रखिए कि यहाँ पर पॉजिटिव और निगेटिव का ध्यान रखना है आपको। इसमें जो गोल्डन वायर है वो नेगेटिव है और जो ग्रीन वायर है वो पॉजिटिव है। तो हमें इसे सही से जोड़ना है। अगर आपको सेम आवाज़ चाहिए दोनों में, तो आप जो है दोनों स्पीकर इसके चेंज कर दीजिए, आपको सेम साउंड मिलने लग जाएगा। फ्रेंड्स, इसे फिट करने के बाद आपको उसमें ग्लू भी इस्तेमाल करना है, अदरवाइज़ ये बार बार निकल जाएगा। और ध्यान रखिए, अगर आप सुपर ग्लू का इस्तेमाल कर रहे हैं तो इसे थोड़ा थोड़ा ही इस्तेमाल कीजिए, अदरवाइज़ अगर आप बाद में खोलना चाहेंगे तो ओपन होने में काफ़ी इसको मुश्किल होगी। तो सुपर ग्लू को थोड़ा थोड़ा ही इस्तेमाल कीजिए और हो सके तो हल्का हल्का ड्रॉप डालिए, पूरे में नहीं, बस 2 जगह, ऊपर और नीचे की तरफ, और ये स्टिक हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, हमारी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो चुकी है। तो आज की वीडियो में इतना ही। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग।